हील विद डॉक्टर केके में आपका स्वागत है। आइए जानते हैं वायरल और एलर्जिक सर्दी जुकाम में क्या-क्या अंतर होता है। वायरल में बुखार, बदन दर्द व थकान होती है। एलर्जिक में छींकें आती है, नाक में खुजली व आंखों में पानी आता है। वायरल सर्दी जुकाम का ट्रीटमेंट पैरासिटामोल 500 mg दिन में 3 टाइम, लियोसिट्राजिन 5 mg रात को स्टीम इनहेलेशन करना है। सलाइन नेज़ल ड्रॉप डालनी। एजिथ्रोमाइसिन 500 mg दिन में 1 टाइम 3 दिन तक अगर इन्फेक्शन लगे तो। एलर्जिक राइनाइटिस में मोन्टेल्युकास लियोसिट्राजिन रात को, फ्लूटिकासोन नेज़ल स्प्रे और एलर्जन से बचें। धूल, धुआं, खुशबू। हाइड्रेशन और स्टीम इनहेलेशन करते रहें। ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें हील विद डॉक्टर के।